ओ भाई देखो, ये विदेशी लोग गुब्बारे फोड़ने का गेम खेल रहे हैं। कितना मजेदार है। दाढ़ी वाले भाई तो निशाना कहीं और मार रहे हैं और गुब्बारा बेचारा फूट ही नहीं रहा। अरे भाई थोड़ी मेहनत कर लो। लेकिन छोटू भाई ने तो हर बार सीधे गुब्बारे पर हिट किया। क्या फोकस है यार। और टोपी वाले भाई साहब, लक की देवी का हाथ सिर पर है इनके। पर लास्ट में दाढ़ी वाले भाई आते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटे। आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे प्रभु श्री राम का नाम लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। अगर यकीन नहीं होता तो जल्दी से करके देख लो। और आपके तो नसीब ही गड़बड़ है यार। चलो अगली बार लक ट्राई करना।